बैलेंसिंग लाइन होता है। तो जब भी आपको कोई फोर्स पूरे सेंट्रल बैलेंसिंग के लिए करना होता है तो आपको कान के बगल के पास से खींचना होता है। समझ में आया? इसलिए अपने जितनी भी टेक्निक्स है सब उसके सराउंडिंग में ही हो ताकि बैलेंसिंग हो। मैंने क्या कहा था, मैनिपुलेशन करना है, ट्रीटमेंट नहीं करना है। हम वर्ड क्या यूज करते हैं, एडजस्टमेंट। तो एडजस्टमेंट का मतलब ही यही होता है कि आपके बोन को हम अलाइन कर रहे हैं। अलाइन का मतलब होता है जो लाइन से बाहर होगा तो फिर से लाइन में करना है। तो लाइन में कैसे आएगा, ए और बी दोनों इक्वल मुझे रख के तो ही लाइन में आएगा। तो मुझे दोनों को बेयर करना पड़ता है, दोनों को फाइंड आउट करके दोनों को एक साथ उसको मैनिपुलेट करना पड़ेगा, उसी का